फ्रिज से निकाल ले। फ्रिज से निकाल ले। फ्रिज को इंग्लिश में फ्रिज ही बोलते हैं। निकाल ले को इंग्लिश में टेक आउट बोलते हैं। तो फ्रिज से निकाल ले, इस वाक्य को हम लोग इंग्लिश में ऐसे बोलेंगे, टेक आउट ऑफ द फ्रिज। ऐसे ही बहुत सारे वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियोस को लाइक और शेयर कर देना।